والصلاة والسلام عليك يا رسول الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله دینے راستے چ بڑی بارش ہوئی ہے ساتھ کو متھے دے کول بہت بارش ہوئی ہے ساتھ کو متھے کے قریب اچھا بھائی سبحان اللہ سنو فال ان سعودی عرب بھائی ماشاءاللہ زبردست چیز جو کری ہے واشنگ مشین بھی لگائی ہوئی ہے صحیح ہے اور کچن وغیرہ آپ کا بہت ہی زبردست ہے پوری سنو فال ہو رہی ہے آپ نے دیکھا کبھی 18 سال میں سر زندگی میں پہلی بار ہی دیکھ رہا ہوں آج آپ کے ساتھ ہے اور اتنی ٹھنڈک ہو رہی ہے میں نے شیشہ کھولا ہوا ہے دیکھیں کافی فیملیز رک گئی ہیں اور ایسا انجوائے کر رہی ہیں اور آپ کو میں زوم پہ دکھا رہا ہوں اتنا بڑا ریلا بہ رہا ہے سبحان اللہ اور مزے کا موسم ہو گیا پھر پہلے شیشہ کھولا تھا کیسی گرمی آئی تھی آپ نیند سے اٹھ گئی تھی اور ابھی آپ سامنے مندر دیکھیں آپ ماشاء اللہ سے آؤ قریب اللہ اتنی تیز بارش ہو رہی ہے مدینے کے رستے میں سبحان اللہ اللہ کی رحمت نازل ہو رہی ہے دیکھیں آپ ماشاء اللہ آپ کو کتنے سال ہو گئے ادھر مکہ میں 18-20 سال ہو گیا سر سعودی عرب میں مجھے اچھا ماشاء اللہ حالانکہ 90s سے میں بھی آ رہا ہوں لیکن ہماری نظر میں تو ریگستان تھا اللہ تعالیٰ نے سرسبز کر دیا ہے جدہ میں ٹمپریچر 40 ہے اور ادھر تو ہم لوگ جدہ سے مدینہ روانہ ہو رہے ہیں آج ہمارا لاسٹ ڈے ہے جدہ کے اندر اور سب سے پہلے بہت بہت شکریہ سمینہ باجی کا جنہوں نے ہمارے لیے یہ ہوٹل ریزرو کروایا تھا اور انہوں نے ہمیں ہماری بہت زیادہ مہمان نوازی کری تھینک یو ویری مچ سمینہ باجی فرسٹ آف آل اور میں نے لاسٹ ویلاگز میں کہا تھا کہ میں آپ کو ہوٹل کا ٹور دوں گا مگر میرے پاس ٹائم نہیں مل رہا تھا بالکل بھی تو میں نے سوچا کہ جاتے جاتے آپ کو روم کا ٹور دے دیتا ہوں اگر آپ لوگ جدہ آتے ہیں تو یو ہیو ٹو اسٹے ان دس ہوٹل اٹس امیزنگ سروسز دا کوالٹی آف دا روم از ویری گڈ تو میرے ساتھ آئیے میں آپ کو روم کا ٹور دیتا ہوں یہ کچن ہے سامنے گیٹ کے اور یہ بیٹھی ہوئی ہیں ایمن ہیلو ایمن کیسی ہیں آپ اچھا یہ انہوں نے لاؤنج بنایا ہوا ہے اور سامنے ایل سی ڈی لگائی ہوئی ہے آپ یہاں بیٹھ کے آرام سے ٹی وی شیوی دیکھ سکتے ہیں صحیح ہے اور یہ جو انہوں نے ٹی وی کی بیک سائڈ پہ جو پورا ٹائلس کا ویو دیا ہوا ہے کچن میں بہت امیزنگ ہے یہ ہاں بھائی امن کیسا لگا ہوٹل زبردست ہے نا سروسز وغیرہ سب آؤٹ کلاس ہیں صحیح ہے بھائی یہ لاؤنج ہو گیا ہمارا سارا اچھا یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں یہ ہمیں ماشاء اللہ سے عامر کی فیملی نے سب گفٹ وغیرہ دیے ہیں اور سمینہ باجی نے تھینک یو ویری مچ عامر بھائی کی فیملی اور سمینہ باجی کا پھر یہاں آپ لاؤنج سے آ جاتے ہیں تو یہ آپ کا واش روم ہے صحیح ہے بھائی یہ واش روم ہے آپ کا کموڈ شموڈ لگا ہوا ہے شیونگ کٹ شیمپو ساری چیزیں نہانے کا سسٹم یہ ساری چیزیں گئی ہیں یہ واش روم ہو گیا ہے اور یہ تائنا سو کر اٹھ گئی ہیں تائنا گڈ مارننگ اچھا یہ بیڈ روم ہے بھائی دیکھ رہے ہیں آپ آؤٹ کلاس بیڈ روم ہے سامنے بیڈ روم کے الماری دی ہوئی ہے الماری وغیرہ میں آپ بہت بڑا اسپیس ہے آپ اپنا سارا سامان شامان رکھ سکتے ہیں ادھر بھی اور میرے بھائی ادھر بھی صحیح ہے جانماز بھی رکھا ہوا ہے قرآن شریف بھی رکھا ہوا ہے تجوری رکھی ہوئی ہے نوٹ شوٹ آپ اس میں ڈال لیں اپنے اور یہ لگا ہوا ہے اے سی اور یہ سامنے آپ کا میک اپ کرنے کا سسٹم لگا ہوا ہے یہی بولیں گے نا ڈریسنگ ٹیبل ہاں روم سروس اویلیبل ہے یہاں کھانا وانا بھی آپ منگا سکتے ہیں صحیح اور یہ سامنے ونڈو ہے میں آپ کو ونڈو سے ویو بھی دکھا دیتا ہوں بہت اعلیٰ ویو ہے ہم لوگ 7th فلور پہ رکے ہوئے تھے پورا ٹاپ سے جدہ نظر آ رہا ہے ماشاء اللہ زبردست اینڈ یہاں انہوں نے سب سے زبردست چیز جو کری ہے واشنگ مشین بھی لگائی ہوئی ہے صحیح ہے اور کچن وغیرہ آپ کا بہت ہی زبردست ہے الیکٹرک چولہا بھی انہوں نے لگایا ہوا ہے سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا صحیح ہے یہ الیکٹرک چولہا انہوں نے لگایا ہوا ہے بیسن ویسن لگایا ہوا ہے واشنگ مشین تو جو انہوں نے دیے نا بہت ہی اعلیٰ کر دی ہے اس کے بعد یہ سامنے انہوں نے اوون لگایا ہوا ہے اور یہ فرنش ہوٹل ہے یہاں ہمیں برتن وغیرہ بھی ملے ہیں کراکری وغیرہ تاکہ آپ اپنا کھانا وانا پکا سکیں اچھا ایک ایل سی ڈی انہوں نے باہر سہن میں لگائی ہوئی ہے ایک ایل سی ڈی روم میں لگائی ہوئی ہے صحیح ہے اور یہ سامنے انہوں نے ٹیبل شیبل لگائی ہوئی ہے سمجھ لیں تو یہ ہمارا بیڈ تھا زبردست تھا ماشاء اللہ سے سارا ایمن بھائی مزہ آیا جدہ میں سین ایسا ہے کہ ہم چیک آؤٹ کر کے نکل رہے ہیں مدینے ان شاء اللہ تعالیٰ اور عرفان بھائی جو ہیں میرے فالوور ہیں وہ مجھے لینے آ رہے ہیں ابھی رائٹ ناؤ اور وہ جدہ سے مدینہ ہمیں ڈراپ کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ سو بی ود اس چیک آؤٹ مارتے ہیں اور نکلتے ہیں مدینہ چیک آؤٹ ویک آؤٹ ہم نے کر لیا ہے میں عرفان بھائی کا ویٹ کر رہا ہوں لابی کے اندر
लॉबी भी मैं आपको जाते जाते एक शख्स का दिखा देता हूँ कि कैसा ज़बरदस्त इन्होंने बनाया हुआ है। ये भाई लॉबी है इनकी माशाल्लाह से ज़बरदस्त, सब एंट्रेंस लॉबी है ये, सही है। यहाँ बैठक बैठक का फुल सीन बनाया हुआ है इन्होंने, यहाँ आराम से बैठ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम इरफान भाई, खैरियत है सर? ठीक ठाक है? नहीं नहीं कोई मसला नहीं इरफान भाई, रख लीजिए, शुक्रिया बहुत बहुत भैया। इरफान भाई हमें लेने आ गए अल्हम्दुलिल्लाह, और जद्दा की रवानगी है, उठा लिया मैंने सारा सामान उठा लिया, आ जाए बैठिए। इरफान भाई बहुत बहुत शुक्रिया सर, देख लीजिए ये आगे रहने दे मेरा बैग ना ये वाला। तो गाइस अल्हम्दुलिल्लाह हम गाड़ी में बैठे हुए हैं इरफान भाई के साथ, और माशरीने की हमारी रवानगी अल्हम्दुलिल्लाह, सरकारों के शहर जा रहे हैं और बारिश भी हो रही है बड़ी ज़बरदस्त किस्म माशाल्लाह से। सबसे पहले सर बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमें लेके जा रहे हैं मदीने, आप हमारे मेहमान हैं, अल्लाह के भी मेहमान हैं, हमारे भी मेहमान हैं आप, बहुत बहुत शुक्रिया इरफान भाई। अच्छा इरफान भाई माशाल्लाह आपको कितने साल हो गए इधर मक्का में? 18 से 20 साल हो गया सर सऊदी अरब में मुझे। अच्छा माशाल्लाह। हाँ जी अभी इधर ही जवान हुआ, इधर ही बूढ़ा हो गया। सही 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 अभी इरफान भाई ने बैक ऑफ द कैमरा मुझे अपनी बड़ी स्टोरी सुनाई है, बड़ी मेहनत करी है इरफान भाई ने, और मैंने इनसे ये बात पूछी कि सर आज गाड़ी वाड़ी में एसी चला के घूम रहे हैं तो इसकी कुछ ना कुछ स्टोरी होती है, क्योंकि बहुत से लोग जो है ना वो इरफान भाई मैं भी जरा सच्ची बातें करता हूँ वीडियो में, हाँ जब गाड़ी वाड़ी में पैसा वैसा देखते ना बोलते हैं भाई, बहुत से लोग जिन्होंने मेहनत नहीं करी होती ना बोलते हैं भाई हराम का है इसके पास, समझ रहे हैं आप? सही बात है, ये हकीकत है। नहीं मैंने आपको अपनी सारी स्टोरी बताई है कि मैं ये मेरा नहीं इरफान भाई माशाल्लाह से, मैंने इरफान भाई से पूछा भाई ये जो आज गाड़ी में एसी वैसी चला के घूम रहे हैं इसकी स्टोरी तो सुनाए, तो इरफान भाई ने भाई यहाँ आके बड़ी मेहनत करी है, बड़ी जद्दोजहद करी है, मेरी दुआ है इरफान भाई अल्लाह पाक आपको कामयाब करे, आमीन, और बस मेरी सच्चे दिल से दुआ है, मदीने का रास्ता है हुजूर पाक इंशाल्लाह ताला, अर्जी डालते हैं कि इंशाल्लाह ताला आप अपनी फैमिली को यहाँ बुलाएंगे इंशाल्लाह सर, इंशाल्लाह ताला भाभी को यहाँ आप लेकर आए इंशाल्लाह ताला, अल्लाह पाक आपके लिए आसानी करे, अल्लाह ताला आपकी दुआएं कबूल करे, मुश्किलें सबकी। बड़ी खुशी है सर आपसे मिलके, बहुत अच्छा अखलाक है आपका, अल्लाह आपको जजाए खैर दे। तो मैं काफ़ी मेहमान आते हैं लेकिन आपसे मिलके ज़्यादा ही खुशी हुई है। बहुत बहुत शुक्रिया इरफान भाई, बस ये मदीने वालों का करम है जो उन्होंने अखलाक और किरदार दिया हुआ है, तो देखने वाले लोग मुतासर हो जाते हैं, उनका कमाल है वरना हम तो गुनाहगार लोग हैं, सीधी बात है इरफान भाई। महीने हमें दावत भी दी खाने की इंशाल्लाह ताला, ईद वाले दिन आपकी दावत हमारे पास है, बस बहुत बहुत शुक्रिया इरफान भाई, तो मक्का में हम होंगे इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह तो जरूर ईद वाले दिन इरफान भाई के साथ व्लॉग में दोबारा बनाऊंगा, इरफान भाई दावत दिए खाना हमारी तरफ से, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से इरफान भाई बहुत बहुत शुक्रिया, वेलकम सर आप हमारे मेहमान हैं, बार-बार हम कह रहे हैं आप हमारे मेहमान हैं। तो बस गाइस इंशाल्लाह ताला हम लोग मदीने के लिए रवानगी है, अभी देखें रास्ते में थोड़ी देर के लिए हम कहीं स्टे भी लेंगे, तो आपको थोड़ा बाहर का भी मैं व्यू दिखाऊंगा यहाँ के हाईवे वगैरह कैसे हैं, सो बी विद अस इंशाल्लाह ताला, सब्सक्राइब अवर चैनल एंड लाइक द वीडियो, और जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं सबको दुआ करनी है और नीचे कमेंट भी करना है इरफान भाई को सऊदी में फैमिली बुलानी है इंशाल्लाह ताला, सही है इंशाल्लाह ताला। तेज़ बारिश हो रही है भाई, बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है, देख रहे हैं आप कितनी तेज़ बारिश हो रही है, पानी का पूरा रेला बह रहा है ये। इरफान भाई ठहरिए थोड़ा सा, सब्र कर लें, मसला नहीं है, समझ रहे हैं आप, खतरा होने से बेहतर है कि आदमी थोड़ा सा आराम से चले ना, आराम से इधर ही लगा लें सामने के पास। गाड़ी वाले ने बहुत ख़तरनाक पार्किंग करी हुई है, गलत टेढ़ी पार्किंग कर दी है ढलान पर, बस इंशाल्लाह ताला ये बारिश रुके तो फिर हम लोग निकलते हैं यहाँ से ना, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है यार, सब गाड़ियाँ आके रुक गई हैं जैसे कि आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है, इनके सारा इलाका ग्रीन ग्रीन ग्रीन, ये आपको साइड में फुटपाथ में ग्रास भी नज़र आ रही होगी, तो माशाल्लाह मक्का मदीना हरियाला होना शुरू हो गया है, बड़ा ज़बरदस्त पानी बह रहा है भाई, बारिश हुई है तो आप सामने देखें पूरी, ये तो कम हो गया है। नदी बह रही है तो भाई बड़ी स्पीड में आ रही है रेला आगे से, ये देखें भाई सुभान अल्लाह स्नो फॉल इन सऊदी अरब भाई माशाल्लाह, पूरी बर्फ़ पड़ी हुई है मदीने के रास्ते में हम लोग जा रहे हैं और ये पूरा बर्फ़ पड़ा हुआ है यार सुभान अल्लाह, मैं पहली दफ़ा ये इरफान भाई लाइफ में देख रहा हूँ कि
सऊदी अरब में पूरी स्नोफॉल हो रही है, आपने देखा कभी 18 साल में? सर जिंदगी में पहली बार ही देख रहा हूँ आपके साथ है। और इतनी ठंडक हो रही है, मैंने शीशा खोला हुआ है, आप लोग यकीन करें बहुत ज्यादा ठंड हो रही है, ऐसा लग रहा है हम पता नहीं नारायण कागन में आ गए अभी तो। ये देखें आप इस साइड पे भी ये पूरी बर्फ जमी हुई है और ये लोग रुक के देख रहे हैं लिटरली कि ये हुआ क्या है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बर्फबारी हुई है माशाल्लाह भाई, क्या नजारा है भाई, अल्लाह ताला की क्या शान है, रेगिस्तान में बर्फबारी हो रही है भाई, आप देखें सुभान अल्लाह। जहाँ पानी का तसव्वुर नहीं था, जहाँ ग्रीनरी का तसव्वुर नहीं था, वहाँ अल्लाह की कुदरत से आप देखें स्नोफॉल हो रही है और बर्फानी तूफानी बारिशें चल रही हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, पूरा नज़ारा देखें आप, ये पूरी बर्फ जमी हुई है और ये तो लोग रुक के इंजॉय करना शुरू हो गए, देखें आप सामने माशाल्लाह भाई सुभान अल्लाह। नज़ारा ऐसा है कि मैं इधर रुका हूँ सुपर हाईवे पे, मैंने इरफान भाई से बोला है गाड़ी रोकें आप और मैं मंजर दिखाता हूँ, काफ़ी फैमिलीज आपको सामने नज़र आ रही होंगी जो रुकी हुई है, और सामने आप देखें ऐसा समुंदर की तरह रेला बह रहा है। सुबहान अल्लाह क्या बारिश हुई है मदीने में अभी राइट नाउ, और काफ़ी फैमिलीज वगैरह रुक के ना, मुझे ऐसा लग रहा है इतनी ठंडी हवाएं कि बस मैं आपको क्या बताऊं, आपको मेरी खुशी से आइडिया हो रहा होगा। सामने आप नज़ारा देखें, मैं आपको अभी जूम भी करके दिखाता हूँ, मौसम देख रही हैं आप, थोड़ी देर पहले शीशा खोला था कैसी गर्मी आई थी, आप नींद से उठ गई थी, और अभी आप सामने मंदिर देखें आप माशाल्लाह से, आओ करीब से दिखाते हैं हम आपको जूम करके ना, देखें काफ़ी फैमिलीज रुक गई हैं और ऐसा इंजॉय कर रही हैं, और आपको मैं जूम पे दिखा रहा हूँ इतना बड़ा रेला बह रहा है ये सुभान अल्लाह, और मज़े का मौसम हो गया। अमन क्या फीडबैक है? फीडबैक तो बहुत अच्छा है, मौसम हवा कैसी चल रही है, के बाल पागल हो गए, टाइलर इज रियली हैप्पी, आ जाओ करीब आओ, आओ थोड़ा सा आओ करीब आओ, इस्तंबुल बना दिया भाई हमारे लिए सुभान अल्लाह, और लिटरली ऐसा लग रहा है हम लोग इस्तंबुल में, जैसी हवाएं चल रही है ना इतनी ठंडी हवाएं चल रही है, सो हैप्पी। ये देखें सामने मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, माशाल्लाह से यार अमन मज़ा आ गया यार, ये व्यू आज जो सरकारों ने मदीने जाते हुए मंजर दिखाया, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह भाई सुभान अल्लाह। देखें आप लाइन से लोग रुके हुए हैं, गाड़ियाँ पुल पर लगी हुई हैं और सब ये मंजर देख रहे हैं, इन्होंने कभी हज़ारों सालों में ये सऊदी वालों ने मंजर नहीं देखा है, और इतनी ज़बरदस्त बारिश हुई है कि ये पूरा रेला बहता हुआ आ रहा है भाई, अभी सिर्फ मेरे पास 5 मिनट की बारिश ये बहुत देर से हुई है भाई बारिश, और हवा की वजह से माइक थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा होगा। अमन ओले गिरे, लिटरली बर्फ़ दिखाई है यार, अभी बर्फ़ नहीं देखी आपने, पीछे बर्फबारी हो रही थी यार सुभान अल्लाह, पानी के ऊपर पूरी बर्फ बहती हुई जा रही है, ये बर्फ की लेयर्स जा रही है पानी के ऊपर, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। ये सरकारों ने इस्तंबुल बना दिया है भाई, मालिकों का नज़ारा है भाई, मज़ा आ गया सुभान अल्लाह, मजा आ गया भाई मजा आ गया। रास्ते च बड़ी बारिश हुई है, सास को मत्थे दे कोल बहुत बारिश हुई है सास को मत्थे के करीब। अच्छा इरफान भाई, आपने 18 साल की लाइफ में अपनी देखा है ऐसा मंदिर? नहीं मैंने सर आज पहली बार आपके साथ देखा है, अल्लाह ने मुझे भी ये मंदिर दिखाया है। जबरदस्त, हम भी इतने सालों से आ रहे हैं, हालांकि 90s से मैं भी आ रहा हूँ, लेकिन हमारी नज़र में तो रेगिस्तान था, अल्लाह ताला ने सरसब्ज कर दिया है, जद्दा में टेम्परेचर 40 है और इधर सर्दी लग रही है, बिल्कुल सर्दी लग रही है, गाड़ी में भी बैठ रहा था गाड़ी में बच्चों को बिठाया मेरा, बहुत सर्दी हो रही है यार माशाल्लाह, और बहुत प्यारा मौसम है, जबरदस्त मजा आ गया इरफान माशाल्लाह। ये पीछे पूरा ग्रीनरी देखें आप इरफान भाई और मेरे पीछे पूरी ग्रीनरी हुई हुई है, और ये पूरा इतनी स्पीड में रेला बह रहा है सुभान अल्लाह, मजा आ गया आपके साथ मुझे भी सफर करके। बस इरफान भाई मोहब्बत है, मोहब्बत है सर, बहुत बहुत शुक्रिया, चले इरफान भाई चले गाड़ी स्टार्ट करते हैं, और हैदर कलंदर है सामने आप मेरे, पहाड़ देखें कैसा कुदरती माशाल्लाह एक ही है ये, और ऐसा नोक वाला पहाड़ ज़बरदस्त सुभान अल्लाह, इधर भी बड़ा खूबसूरत माशाल्लाह रास्ते में अल्लाह ताला दीदार करा रहे हैं कायनात के नज़ारों का, माशाल्लाह से सूरज की रोशनी बादलों के बीच में से आ रही है सुभान अल्लाह माशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह बस हम मदीना पहुंचने वाले हैं, ऑलमोस्ट इरफान भाई कितना रह गया अभी? 1 घंटे का रास्ता रह गया, 100 किलोमीटर। सही, तो बस इरफान भाई हमें बता रहे हैं 100 किलोमीटर रह गया है बस पहुँचने वाले हैं इंशाल्लाह ताला मदीने,
और देखते हैं, अभी कुछ पता नहीं है। अगर अफ्तार का टाइम हमारा हो गया तो इंशाल्लाह ताला प्रोग्राम ये है कि इरफान भाई के साथ ही किसी होटल पर बैठ के अफ्तार करेंगे इंशाल्लाह ताला। सो बी विद अस, सब्सक्राइब आवर चैनल एंड लाइक द वीडियो। और उम्मीद है आपको ये व्लॉग काफ़ी पसंद आएगा, क्योंकि पूरा वीडियो को देखिएगा, इसमें हम जो है ना आपको स्नोफॉल दिखाएंगे सऊदी अरब की इंशाल्लाह ताला। और लाइक का जो टारगेट हम दे रहे हैं, सलमान इमदाद भाई ने हमें ट्रेन करा है ये वाली बर्ड्स के लिए, लाइक का टारगेट 500 तक हम रख रहे हैं इस वीडियो पे, तो लाइक ज़रूरी बनता है आप लोगों का। और कमेंट भी लाजमी करें कि सऊदी अरब की स्नोफॉल आपको कैसी लगी। खुदा की अज़मतें क्या है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, ये देखें कितना खूबसूरत इन्होंने ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा हुआ है। चेक पॉइंट है ये मदीने की, और बड़ा ज़बरदस्त इन्होंने लाइटों से लिखा हुआ है। सुभान अल्लाह, सुभान। ये भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम मदीना पहुँच चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बस अभी इंशाल्लाह ताला हरम के पास जाके गाड़ी रोकते हैं। सदा कर ना ही मेरे बस में था मैंने। भाई अफ्तार का वक्त में सिर्फ 5 से 10 मिनट रह गए हैं, और ये सारे लोग जो हैं माशाल्लाह से मस्जिद नबवी की जानिब रवा दवा हैं। और बस हम लोग जो हैं वो पहुंचते हैं होटल अभी, और फिर फौरन अफ्तार करते हैं हम लोग ना। सब देख रहे हैं यूट्यूब पे ताइना रो रही है और परेशान कर रही है मम्मा बाबा को। ये देख लें भाई, सब ताइना रो रही है और बहुत परेशान कर दिया ताइना ने, है ना। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया। अफ्तार का टाइम है, आप भी निकले हैं। अब गाड़ी जो है ना उस वाले खड़ी नहीं करने देते हैं, मोबाइल आके रुक गई है। बहुत खुशी मिल गई, ईद वाले दिन फिर नमाज पढ़ने आ रहे हैं इंशाल्लाह, फिर मुलाकात करते हैं इंशाल्लाह। सही है, फन में ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। आ जाओ भाई अमन, यहाँ रेस्टोरेंट में बैठ जाते हैं फौरन अफ्तार करने के लिए। बैग में छोड़ के चले गए थे इरफान भाई, हमने आपको खाने पर बहुत मिस करा, और ये हम अफ्तार करने आ गए। हाँ भाई अमन, ज़बरदस्त है ये, हमने चिकन टिक्का ऑर्डर करा है। राइट नाउ वी आर सिटिंग इन द मूव एंड पिक, और ये मूव एंड पिक की बिरयानी और दाल और सब्जी का कॉम्बो। सही है भाई, बहुत ज़बरदस्त खाना है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्योंकि आपको हमारा ये व्लॉग पसंद आया होगा, आज हमने आपको स्नोफॉल दिखाई सऊदी अरब में, क्योंकि हमने भी पहली दफ़ा देखी है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, अपना ख्याल रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करना है और लाइक करना है लाजमी आप लोग को वीडियो को। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह। वो क्या देंगे मैं क्या लूंगा, वो जो देंगे मैं वो लूंगा, सखी जाने गदा जाने खुदा की अजमतें क्या है, मोहम्मद मुस्तफा जाने। मरीज़े मुस्तफा हूँ मैं, तभी बो छे